वो ये बट गाइस वो वाला जो समंदर दिख रहा है वो समंदर है नहीं, शायद उसको नाला या कुछ और बोलते हैं, तालाब। तालाब, वो तालाब भी है। वो इतना ज़्यादा शाइन कर रहा है कि अब तो बारिश भी स्टार्ट होगी। दिखे ये? ओ भाई बारिश मतलब छोटी छोटी नहीं होती वो वाली। तो क्या ही शाइन कर रहा है। ये मोबाइल में दिख नहीं रहा ठीक से, बट बहुत अच्छा सीन आ रहा है, एक नंबर ब्रो। और बहुत ज़्यादा दिनों के बाद धूप आई है यहाँ पर हमारे यहाँ, वरना 10-12 दिनों से कंटिन्यूसली बारिश हो रही थी।